أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واتل عليهم نبأ بني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين وقال النبي صلى الله عليه وسلم من وجد ساعة فلم يضحي فلا يقربن مسلانا أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم میرے محترم عزیزوں بزرگوں اور دوستوں قرآن مجید کی آیت اور حدیث پاک کی روشنی میں آپ حضرات کے سامنے قربانی سے متعلق چند باتیں عرض کرنی ہیں۔ قرآن مجید میں اللہ رب العزت ارشاد فرماتے ہیں وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ بَنَيْ آدَمَ بِالْحَقِّ، اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم سے مخاطب ہوتے ہوئے وَتْلُ عَلَيْهِمْ انہیں پڑھ کر سناؤ نَبَأَ بَنَيْ آدَمَ بِالْحَقِّ، حضرت آدم علیہ السلام کے دو بیٹوں کی سچی خبر۔ نبأ بولتے ہیں خبر کو، واقعے کو۔ حضرت آدم علیہ السلام کے دو بیٹوں کا سچا واقعہ انہیں سناؤ۔ کیا ہوا؟ اذ قربا قربانا، ان دونوں نے قربانی پیش کی۔ فتقبل من احدہما، ان دونوں میں سے ایک کی اللہ نے قربانی قبول فرما لی۔ ولم يتقبل من الآخر، اور دوسرے کی اللہ نے قربانی قبول نہیں فرمائی۔ جس کی قبول نہیں ہوئی اس نے کہا لأقتلنك، میں تجھے قتل کر دوں گا۔ جس کی قبول ہو گئی اس نے کہا انما يتقبل الله من المتقين، اللہ تو تقوی والے لوگوں کی قربانی قبول کرتے ہیں۔ اللہ تو صرف اور صرف، انما عربی گرامر میں تاکید اور حسر کے لیے آتا ہے، یعنی صرف اور صرف انہی لوگوں کی قربانی قبول کرتے ہیں جو متقی ہیں۔ حدیث پاک میں اللہ کے نبی علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں من وجد ساعتن، جس آدمی کو گنجائش ہے، وسعت ہے، مال دولت شریعت کی نظر میں جسے مالدار کہا جاتا ہے، اتنا نصاب کے بقدر اس کے پاس مال ہے، ولم یضحی، اس کے باوجود اس نے قربانی نہیں کیا، فلا یقربن مسلانا، وہ ہماری عیدگاہ کے قریب بھی نہ آئے، وہ ہماری عیدگاہ کے قریب بھی نہ آئے۔ دوسری آیت میں اللہ رب العزت ارشاد فرماتے ہیں وَلِكُلِّ أُمَّةٍ جَعَلْنَا مَنْسَكًا لِيَذْكُرُ اسْمَ اللَّهِ عَلَيْهِ عَلَى مَا رَزَقَهُمْ مِنْ بَهِيمَةِ الْأَنْعَامِ، ہر امت اور ہر قوم میں ہم نے جعلنا منسکا، اس کے لیے ہم نے ایک منسک بنایا ہے۔ منسک کسے کہتے ہیں؟ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں منسک سے مراد عید ہے، کہ ہر امت کے لیے ہم نے عید اور خوشی کا دن رکھا ہے۔ حضرت قتادہ، حضرت اکریمہ اور دوسرے حضرت عطا مفسرین یہ فرماتے ہیں منسک سے مراد
मुतअब्बदन मिन इराकति दम बिमिना वगैरही, ऐसी इबादत मुकर्रर फरमाई है जिसमें बंदा अल्लाह के लिए जानवर ज़बह करे, चाहे वो हाजी बनकर मीना के मैदान में ज़बह करे या मीना के मैदान के अलावा दुनिया के किसी भी इलाके में अल्लाह के नाम पर जानवर ज़बह करे। तो वलिकुल्ली उम्मतिन जालना मनसका, हर उम्मत और हर कौम में हमने कुर्बानी रखी है। लियज़कुरुस्मल्लाहि अलैहि, ताकि वो लोग अल्लाह का नाम लें, अल्लाह की बड़ाई बयान करें। किस बात पर? अला मा रज़क़हुम मिन बहीमतिल अनआम, कि अल्लाह ताला ने उनके लिए जानवरों को पेश किया है। कोई जानवर तुम्हारी सवारी का काम आता है, कोई जानवर तुम्हारे दूध का काम आता है, कोई जानवर तुम्हारे खेत बाड़ी में खेत खलियान के लिए काम करने का काम आता है, कोई जानवर तुम्हारे बोझ को इधर से उधर ले जाने के काम आता है। जानवरों को तुम्हारी खिदमत के लिए अल्लाह ने पेश कर दिया, इस पर तुम अल्लाह की तारीफ करो। तीसरी आयत में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इरशाद फरमाते हैं, इन्ना आतैना कल कौसर फसल्ली लिरब्बिका वन्हर, बेशक हमने आपको ऐ नबी जी कौसर अता किया है, फसल्ली लिरब्बिक, आप अपने रब के लिए नमाज पढ़िए, वन्हर और अपने रब के लिए आप कुर्बानी कीजिए। इस आयत के तहत में हज़रत हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह, जो अजल्ले ताबईन में से हैं, हज़रत इकरिमा, हज़रत कतादा, हज़रत मुजाहिद, ये सब बड़े बड़े ताबईन मुफस्सरीन हैं, ये फरमाते हैं कि फसल्ली, जो अल्लाह ने यहाँ पर हुक्म दिया है, सल्ली से मुराद नमाज ईद है, वन्हर से मुराद कुर्बानी है। और इस्तदलाल में एक हदीस भी उन्होंने पेश की, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने एक हदीस में फरमाया, इन्ना अव्वली नुसुकिना फी यौमिना हाजा, आज के दिन की हमारी पहली इबादत यह है कि हम ईद की नमाज पढ़ें, उसके बाद फिर हम नहर करें। फनन हर लफ्ज़ इस्तेमाल फरमाया अल्लाह के नबी ने, फनन हर, उसके बाद हम नहर करें। नहर कहते हैं अरबी में ऊँट ज़बह करने को, ऊँट को लिटा कर चार आदमी पकड़ कर, गर्दन पकड़ के पैर पकड़ के ज़बह करने की ताकत नहीं रख सकते, ऊँट बहुत ऊंचा रहता है, हर आदमी उसे लिटा नहीं सकता है। तो इसलिए ऊँट को ज़बह करने का तरीका यह है कि ऊँट खड़ा रहेगा और इधर से उसकी गर्दन पर चाकू बिस्मिल्लाह अल्लाह अकबर कह के खड़े खड़े चाकू मारी जाएगी। जब उसकी गर्दन से खून बहना शुरू होगा, वो कमज़ोर पड़ेगा, फिर वो खुद ब खुद गिर जाएगा। यही उसका ज़बह है। मुर्गी ज़बह करने के लिए एक आदमी भी काफ़ी है, बकरा ज़बह करने के लिए भी बाज़ माहिर कसाई एक भी पकड़ के ज़बह कर सकता है, और गाय और दूसरे बड़े जानवर ज़बह करने के लिए दो तीन आदमी की ज़रूरत पड़ती है। और ऊँट ज़बह करने के लिए आदमी लिटाने की ताकत नहीं रखता, तो शरीयत ने यह सहूलत दी कि खड़े खड़े जानवर की गर्दन में गले में चाकू बिस्मिल्लाह कह के मार दो, वो रगें कट जाएं, जो चार रगों में से तीन रगें कम से कम कटना ज़रूरी है, तो फिर वो जानवर हलाल हो जाएगा। तो इस सूरह कौसर में अल्लाह ताला ने जो इरशाद फरमाया, फसल्ली लिरब्बिका वन्हर, अपने रब के लिए नमाज पढ़ो और अपने रब के लिए कुर्बानी दो, ये फसल्ली और वन्हर अरबी ग्रामर के लिहाज से वाजिब का माना अदा करने के लिए आते हैं, इसे अम्र कहते हैं। और अरबी ग्रामर का ये कायदा है कि अल अम्रु लिल वुजूब, जहाँ भी अम्र आता है बिल उमूम उससे वाजिब काम साबित होता है। ईद की नमाज हम लोग पढ़ते हैं, क्या नियत करते हैं? दो रकात ईद की नमाज वाजिब नमाज पढ़ता हूँ, छः जायद तकबीरात के साथ, तो इसी में बोलते हैं वाजिब नमाज। तो फसल्ली में नमाज वाजिब हुई ईद की, तो जैसे ईद की नमाज वाजिब है, ऐसे ही वन्हर में भी कुर्बानी वाजिब हुई। तो इन तीन आयतों से मालूम हुआ कि कुर्बानी ये उम्मत मुहम्मदिया में कोई नई चीज़ नहीं है,
हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर हज़रत नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक हर उम्मत में कुर्बानी का अमल रहा है। सबसे पहली कुर्बानी जो इंसानों ने दी है वो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के दो बेटे हाबील और काबील। इसके मुतालिक तफसीर तबरी में लिखा है, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के औलाद जो होती थी उसमें एक लड़का एक लड़की ट्विन्स पैदा होते थे, दो बच्चे एक साथ पैदा होते, उसमें एक लड़का और एक लड़की। तरतीब ये थी कि जो लड़का जिस लड़की के साथ पैदा हुआ है उसका निकाह अगली बार जो लड़का लड़की पैदा होंगे उसके साथ किया जाएगा। साथ पैदा होने वाले भाई बहन का निकाह नहीं होगा। सेकंड बार जो पैदा होंगे तो उस वक्त भाई बहन पैदा होंगे तो उसका इसका निकाह किया जाएगा। हाबील की बहन काबील की बहन, काबील की बहन खूबसूरत थी हाबील की बहन के मुकाबले में, और काबील काबील काफ है इसमें, काबील दूसरा है हाबील। काबील की बहन खूबसूरत थी, बहन से निकाह नहीं हो सकता। सेकंड बार जो पैदा होंगे हाबील और उनकी बहन उससे निकाह किया जाएगा। तो कायदे के मुताबिक जब काबील को हाबील की बहन से निकाह करना है तो काबील ने कहा कि मैं बड़ा हूँ तू छोटा है, और ये मेरे साथ पैदा हुई है शादी के लिए ज़्यादा हकदार मैं हूँ, इसलिए मैं अपनी बहन से निकाह करूँगा, तू मेरे से छोटा है मेरी बात तुझे सुनना है। तो हाबील ने कहा कि ऐसा नहीं चलेगा, जो तय हो चुका कि साथ पैदा होने वाले शादी नहीं करेंगे तो तेरी बहन के साथ मेरा निकाह होगा, मेरी बहन के साथ तेरा निकाह होगा। जब दोनों का झगड़ा बढ़ गया, झगड़ा होने की वजह क्या थी, काबील के साथ पैदा होने वाली बहन खूबसूरत थी, हाबील के साथ पैदा होने वाली बहन खूबसूरत नहीं थी। यहाँ से समझ लो कि दुनिया का सबसे पहला झगड़ा जो हुआ है वो औरत की खातिर हुआ है, दुनिया का सबसे पहला झगड़ा जो हुआ है वो औरत की खातिर हुआ है। उसके बाद से झगड़े चलते आ रहे हैं, ज़्यादा झगड़े औरतों की खातिर होते हैं। इसलिए जब भी किसी फितने ने किसी हक परस्त को लूटना चाहा है तो उसने यही किया कि उस हक परस्त को या तो दौलत की लालच दी या तो औरत की लालच दी, या तो दौलत की लालच दी या तो औरत की लालच दी। जितने मुस्लिम कंट्रीज़ में इस्लामी कानून नहीं चलता है वजह यह है कि उनकी बीवियां यहूदियन होती हैं, अपने शोहर की पट्टी पढ़ाती हैं खूबसूरती की वजह से। उसकी एक तफसील और दास्तान है कि कितने अरब बादशाहों की जिंदगियां बर्बाद हो गई हैं औरत की चक्कर में, और आज भी कितने नौजवान लड़कों की तालीम बर्बाद होती है, एजुकेशन बर्बाद होता है, पढ़ाई और कमाई खानदान सब बर्बाद हो जाता है लड़की की मोहब्बत में। लड़की की खातिर खानदान से लड़ने तैयार, पढ़ाई छोड़ने तैयार, नौकरी छोड़ने तैयार, पागल दीवाना बन के घूमने गली कूचों में चूमते फिरने तैयार रहेगा इस वास्ते के फलां से मोहब्बत फेल हो गई, लव फेलर है, लव में फेल हो गया है, इस वास्ते अब जान जाए इज्जत जाए माल जाए कोई मसला नहीं। दुनिया जैसा कि कानून है कि मोहब्बत अंधी होती है, सामने कौन है क्या है कुछ भी नहीं दिख रहा है, खानदान की इज्जत जा रही, मेरा बाप बदनाम हो रहा है, मेरा फ्यूचर बदनाम हो रहा है, कुछ दिखाई नहीं देगा। ऐसे उधर लड़कियां भी जब किसी लड़के से मोहब्बत में आ जाएं, खा वो लड़का काला कलोटा हो, खा वो मुसलमान ना हो, खा वो किसी गिरे हुए खानदान का हो, ऐसी सूरत का हो कि देखने के बाद गिलाजत भी ना आए वाशरूम भी ना आए फिर भी मोहब्बत आ रही है, फिर भी दिल आ रहा है उस पर, दिल आए दीवार में परी किस काम की, जिस मोहब्बत अंधी होती है। तो पहला झगड़ा जिसकी वजह से नफरत फैली कत्ल तक की नौबत आई वो है लड़की की मोहब्बत। काबिल को अपनी बीवी से अपनी बहन से शादी करना है जबकि कानून वो नहीं है,
तो तय यह हुआ कि ठीक है, कुर्रा डालते हैं, अल्लाह के लिए कुर्बानी देते हैं कि जिसकी कुर्बानी कबूल हो जाए उससे वो शादी कर लेगा। तो अब कुर्बानी के लिए काबील के पास खेत खलियान थे, अनाज गेहूँ उस ज़माने का जो भी पैदावार थी वो लेके आया कुर्बानी में देने के लिए। हाबील के पास वो बकरियों का रेवड़ पालता था, वो एक बहुत बेहतरीन दुम्बा मोटा ताज़ा वो कुर्बानी के लिए लेके आया। तफसीर तबरी में लिखा है कि कुर्बानी पेश करने में जो दिली जज्बा और अल्लाह की खातिर पेश करने का जो जज्बा होना चाहिए वो जज्बा काबील में नहीं था, हाबील में था। तो सड़ा हुआ अनाज, घटिया किस्म का अनाज लेकर आया। लाते हुए गेहूँ और चावल या उस ज़माने की जो भी पैदावार थी लाते हुए उसे दो चार दाने अच्छे दिखे उसमें, वो भी उठा के खा लिया। अच्छे अच्छे क्यों कुर्बानी में देना। और इधर जो बछड़ा दुम्बा पेश करने के लिए ला रहा था वो मोटा ताज़ा बेहतरीन लेके आया। और उस ज़माने का रिवाज था कि जिसकी कुर्बानी कबूल होना है आसमान से आग आएगी और उस कुर्बानी को या तो ले जाएगी या तो जला देगी। तो मतलब यह है कि उसकी कुर्बानी कबूल हो गई। तो दोनों ने कुर्बानी पेश की, एक तो काबील ने अनाज पेश किया, हाबील ने दुम्बा पेश किया। फतुकुब्बिला मिन अहदिहिमा, अल्लाह ने हाबील की कुर्बानी कबूल कर ली। वलम युतकब्बल मिन अलआखर, काबील की कुर्बानी अल्लाह ने कबूल नहीं की। जब मेयार वही था कि भाई जिसकी कबूल हो जाए वो लड़की उस लड़की से शादी करेगा, अब इसकी कबूल नहीं हुई तो अब लड़की को पाने का कोई रास्ता नहीं है। तो अब जिद पे उतर आया, नफरत दुश्मनी पे उतर आया, अब कहने लगा लाख तुलन्न, तुझे कत्ल ही कर दूंगा, तू रहेगा ही नहीं तो शादी का मसला भी नहीं रहेगा, तू है इस वास्ते मेरा फलां से करने का की बात आ रही है। तो हाबील ने कहा, हालांकि तफसीर में लिखा है काबील और हाबील दोनों में मजबूत और ताकतवर हाबील था, काबील कमज़ोर था, लेकिन मरने मारने की बातें यह कर रहा है, मरने मारने की बातें जो कमज़ोर है वो कर रहा है, जो मजबूत है वो नहीं कर रहा है। तो हाबील मजबूत था, ताकतवर था, अगर चाहता तो उसे ये खुद मार दे सकता था, लेकिन उसने मरने मारने की बातें नहीं की। यहाँ से समझो एक बात, बिला वजह के मरने मारने की जो बातें करते हैं वो अंदर से कमज़ोर होते हैं, बिला वजह के मरने मारने की जो बातें करते हैं वो अंदर से कमज़ोर होते हैं। ताकत कम, हिम्मत ज़्यादा, जूते खाने की अलामत। ताकत कम, हिम्मत ज़्यादा, बातें ज़्यादा, जूते खाने की अलामत होती है। कहीं अकेला मुसलमान मिल गया, दो चार मिल के मोबलाइजिंग कर रहे हैं, अंदर से कमज़ोर होते हैं, मजमे में नहीं आ सकते। 10-15 मुसलमान दिखें तो नहीं टिक सकते, ये अंदर से भेड़िए नहीं होते, अंदर से गलीज फितरत के कमज़ोर दिल होते हैं। अगर वो एक जो मार खा के मर रहा है, थोड़ी सी आवाज़ और थोड़ा हाथ पैर चला दे, एक के हक में सही फैसला कर दे, फिर देखो कहाँ रहते हैं। ये बुजदिली और कम हिम्मती जो मुसलमान नौजवान में है, ये दुनिया की मोहब्बत, हिर्स और लालच, मौत का डर, जिसकी वजह से जिल्लत की मौत मर रहा है, अपने मद्दे मुकाबिल को सही जवाब नहीं दे रहा है। तो हमेशा बिला वजह के मरने मारने की बातें करने वाला अंदर से कमज़ोर होता है, उसे खुद मौत का डर रहता है। अब यहाँ भी वही है कि तू रहेगा तो ये सब मसले हैं, तू ख़त्म हो जाए तो फिर मेरा मसला आसान है। ऐसे ही जहाँ पर भी नाहक कत्ल हो रहा है, वो रहा तो फिर ये मसले हैं, प्रॉपर्टी के झगड़े हो रहे हैं, मार दे रहे हैं, वो ख़त्म ही हो गया तो प्रॉपर्टी मेरी है। मियाँ बीवी के झगड़े हैं, मार दिए, वो ख़त्म ही हो गई तो फिर सब मेरा है। अपना हासिल करने के लिए बेजा हिर्स की खातिर आदमी कत्ल तक पहुँच जाता है। तो हाबील ने कहा, इन्नमा यतकब्बलुल्लाहु मिनल मुत्तकीन, अल्लाह तक्वे वाले लोगों की कुर्बानी कबूल करता है, फालतू लोगों की कुर्बानी कबूल नहीं करता। तो कुर्बानी जब भी दी जाए तो सिर्फ और सिर्फ अल्लाह की रजा की खातिर दी जाए, अच्छा माल अल्लाह के लिए पेश किया जाए। कुर्बानी का सिलसिला वहाँ से शुरू हुआ और वहाँ से चलते आया हर कौम में। वलिकुल्ली उम्मतिन जानना मनसका, हर कौम में कुर्बानी देने का मिजाज था।
यहाँ तक मिजाज था कि बाज़ अंबिया जब अपनी उम्मत और कौम के सामने ईमान और इस्लाम की तबलीग के लिए आते तो वो कौमें ये कहती, हम तुम पर ईमान नहीं लाएंगे जब तक के आसमान से कोई आग आकर फना कुर्बानी को कबूल न कर ले, तो उस वक्त तक हम आपको कबूल नहीं करेंगे। यानी कुर्बानी का इतना आम मिजाज था कि किसी की भी कबूलियत को कुर्बानी पर मेयार रखा जाता था। गैर मुस्लिम भाइयों में भी बलि चढ़ाने का रिवाज है, बकरे की बलि चढ़ाते हैं, कभी कभार तो मासूम बच्चों की बलि चढ़ा देते हैं, कभी कभार तो इंसानों की बलि चढ़ा देते हैं। फला देवी और देवता को खुश करने के लिए इंसानों की गर्दनें काट दी जाती हैं। तो जानवरों की बलि देने का रिवाज गैर मुस्लिम भाइयों के अंदर भी पाया जाता है। ईसाइयों के पास तो एक अकीदा ही है कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम सूली पे लटककर अपनी जान की कुर्बानी दे दिए, इसलिए सारे ईसाइयों के गुनाह माफ़ हो गए, सारे ईसाइयों के गुनाह माफ़ हो गए। तो वो अपने नबी के ही कुर्बान हो जाने का अकीदा रखते हैं। इस्लाम का अकीदा यह है कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम सूली पे नहीं चढ़े, जिंदा बाहयात आसमानों पर हैं, क़ियामत से करीब आएंगे और सबकी वाट लगाएंगे। जो जो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के मुतालिक गलत अकीदा रखते हैं, जो जो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को आखिरी नबी समझते हैं, या हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के मुतालिक मनगढ़ंत बातें कहते हैं और अल्लाह के नबी को आखिरी नबी मानने तैयार नहीं है, सबके मुतालिक लिखा है कि जहाँ तक उनकी सांस जाएगी, जहाँ तक उनकी निगाह जाएगी, सारे यहूदी मरते जाएंगे, सारे ईसाई मरते जाएंगे। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के ज़माने में हयात तैयबा में सिवाय मुसलमान के कोई दुनिया में बाकी नहीं रहेगा, और ये हो के रहने वाला है। मुसलमान जिस खौफ के आलम में जी रहा है कि ख़त्म हो जाएंगे, फला हो जाएंगे, ये हो जाएंगे, हम हैं तो दुनिया है, हमसे ये जहां है, जहां से हम नहीं हैं दुनिया है, इस वास्ते के मुसलमान है, अल्लाह अल्लाह कहने वाला है। अगर अल्लाह अल्लाह कहने वाला ख़त्म हो जाए तो जो लोग ख़त्म करने पे तुले हुए हैं वो हमारी जान नहीं ले रहे हैं, वो खुद की जान ले रहे हैं। हम तुम्हारी जान हैं, हम तुम्हारी ज़िंदगी हैं। अगर मुसलमान की जान लोगे तो गोया अपनी जान ले रहे हो, तुम अपनी मौत को दावत दे रहे हो। मुसलमान की ज़िंदगी तुम्हारी ज़िंदगी है, मुसलमान की मौत तुम्हारी मौत है। तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के मज़हब में भी कुर्बानी का तसव्वुर है। कुर्बानी किसे कहते हैं? कुर्बानी कहते हैं, अल्लामा शामी ने लिखा है, हिया ज़बहुम मख़सूसुन बिनियतिल क़ुर्बति बिशराइति मख़सूसा फ़ी अय्यामिन मख़सूस। कुर्बानी कहते हैं ख़ास तरीक़े का ज़बह करना, अल्लाह की क़ुर्बत और रज़ा हासिल करने की नीयत से मख़सूस शराइत के साथ ख़ास दिनों में। यानी अल्लाह ने ज़िलहिज्जा के महीने के साथ दो इबादतें बहुत ख़ास जोड़ के रखी हैं, एक इबादत हज की जो सिर्फ़ इस महीने के ख़ास दिनों में ख़ास जगह पर होगी, उसके अलावा कहीं नहीं हो सकती वो इबादत, हज की इबादत। दूसरी इबादत कुर्बानी की जो ज़िलहिज्जा के महीने के तीन दिन में ख़ास तौर से रखी गई है, उसके अलावा किसी और दिन में ये कुर्बानी की इबादत हो ही नहीं सकती। ये अज़ब मखसूस ख़ास तरीक़े का ज़बह जिसमें शरीयत ने जो कहा है उस तरीक़े से ज़बह किया जाए, करंट लगाकर मारना, किसी और तरीके से मारना ऐसा नहीं है। शरीयत ने जैसे ज़बह करने को कहा गया, गर्दन की इधर गले की तरफ से काटा जाए, गर्दन की तरफ से ना काटा जाए। अगर इधर से काटा गया, रगें चार रगों में से तीन रगें कटने से पहले पहले जानवर की जान निकल गई तो हराम हो जाएगा। करंट लगा के मारने से जानवर हलाल नहीं होगा। बिस्मिल्लाह पढ़े बगैर जानबूझकर छोड़कर काटोगे तो जानवर हलाल नहीं होगा। ज़बह मखसूस जो शरीयत ने कहा वैसे काटे। बिनियतिल क़ुर्बती अल्लाह की रज़ा मकसूद हो, गैरुल्लाह की रज़ा मकसूद ना हो। लानल्लाहु अला मन ज़बह लिग़ैरिल्लाह, मुस्लिम शरीफ की हदीस है। जो गैरुल्लाह के लिए ज़बह करता है अल्लाह की उस पर लानत होती है। कुरान में अल्लाह ने फरमाया, वमा उहिल्ला बिही लिग़ैरिल्लाह, हराम है वो जानवर जो गैरुल्लाह के नाम पे काटा जाए।
अल्लाह के अलावा किसी और के लिए ज़बह किया जाए। मखसूस अय्याम में सिर्फ कुर्बानी के 3 दिन हैं, 4 दिन नहीं हैं, 3 दिन में ही कुर्बानी दुरुस्त होगी, उसके अलावा दिनों में कुर्बानी दुरुस्त नहीं होगी। अगर 3 दिनों के अलावा कभी भी इंसान ज़बह करेगा वो कुर्बानी नहीं है, वो आम खाने का गोश्त है। अगर कभी भी ज़बह करे तो उसे कुर्बानी अगर कहा जाए तो सबसे ज़्यादा कुर्बानी देने वाला हमारे महल्ले का कसाई है। हर दिन काटते रहता है, मुर्गियाँ भी काटता है, बकरे भी काटता है, बड़े जानवर भी काटता है, पूरे साल काट रहा है, तो सबसे बड़ी कुर्बानी का सवाब उसे मिलेगा। हालांकि वो भी समझता है कि मेरा ये धंधा है, तिजारत है, ये इबादत नहीं है, इस पर मेरे को सवाब मिलने वाला नहीं है, पैसे मिलने वाले हैं। वो कुर्बानी की इबादत नहीं है, वो एक तिजारत है। तो कुर्बानी हर कौम में है और कुर्बानी ख़ास दिनों में ज़बह करने का नाम है। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम का मामूल मालदार और गरीब लोगों से मुतालिक अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जो आदमी गरीब है कुर्बानी की ताकत नहीं रखता। एक सहाबी अल्लाह के नबी के पास आए, मेरे पास कोई बड़ा जानवर नहीं है, एक बकरी या एक ऊँटनी फलां की अमानत रखी हुई है, उसके अलावा कोई जानवर नहीं है, आप अगर फरमाएं तो मैं वही ज़बह कर दूंगा। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, वो तुम्हारी है ही नहीं है और तुम्हारे पास इतनी ताकत ही नहीं है। तो जब गरीब आदमी है, वो साहिब निसाब नहीं है, कुर्बानी की ताकत नहीं रखता, तो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ला ताखुज़ मिन शारी, तो तुम्हारे लिए कुर्बानी का सवाब पाने की खातिर नफली सवाब, आपने फरमाया ज़िलहिज्जा का चांद दिखने के बाद अपने बाल न काटो, वतुकल्लिम अज़फारक, और कुर्बानी का जब दिन आएगा ज़िलहिज्जा उस दिन अपने नाखून काट लो, वतकुस्सा शारिबिक और अपने मूंछ काट लो, वहलिक आनतक और अपने बगल के बाल साफ कर लो, जिस्म के जायद बाल साफ कर लो, फ़ैन्ना ज़ालिका तमाम उज़ियतिक, ये तुम्हारी कुर्बानी पूरी हो जाएगी, अल्लाह के नज़दीक तुम्हें कुर्बानी का सवाब मिल जाएगा। तो गरीब आदमी की कुर्बानी क्या है कि 10 ज़िलहिज्जा के बाद आदमी अपने जिस्म के जायद बाल नाखून वगैरह ना काटे, सवाब की नीयत से रोके रखे और अय्याम उज़िया में काटे तो उसे सवाब मिलेगा। नसई शरीफ की हदीस है, इमाम हाकिम और इमाम ज़हबी ने इसे सही हदीस करार दिया है। मालदारों के हक में क्या है? मालदारों के हक में अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मन वजदा सातन, जिसे गुंजाइश है कुर्बानी की फिर भी वह कुर्बानी नहीं किया, फला यकरीबन्ना मुसल्लाना, वह हमारी ईदगाह के करीब भी नहीं आना। फुकहा लिखते हैं ईद की नमाज वाजिब है, ईदगाह में सबको मदीना छोड़कर शहर के बाहर जाके नमाज पढ़ने का आपका मामूल है, उसके बावजूद अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ऐसी सख्त बात फरमाते हैं कि हमारी ईदगाह के करीब भी नहीं आना। इतनी सख्त वईद किसी वाजिब के छूटने पर होती है, अगर कोई मुस्तहब अमल या सुन्नत अमल छोड़ा जाता तो इतनी सख्त बात नहीं कहते। सूरह कौसर की आयत से भी कुर्बानी वाजिब होना मालूम हुआ और इस हदीस से भी कुर्बानी वाजिब होना मालूम हुआ, और दूसरी हदीस में है अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मन ज़बहा क़ब्ल सलातिल ईद फलयईद मकानहा, जिस आदमी ने ईद की नमाज से पहले कुर्बानी कर दिया उसे चाहिए कि दोबारा वो कुर्बानी करे, क्योंकि कुर्बानी का टाइम शहर वालों के लिए ईद की नमाज के बाद शुरू होता है, और यहाँ ईद से पहले कुर्बानी करना दुरुस्त नहीं है, जो कर दिया है उसे दोबारा लौटाए। हज़रत उवैमिर रज़ी अल्लाह तआला फरमाते हैं कि मैं भी उन्हीं लोगों में से था जो ईद की नमाज से पहले कुर्बानी कर दिया था। मैं आपको सुनाया तो अल्लाह के नबी ने फरमाया, ईद उज़िया तक अपनी कुर्बानी दोबारा करो। तो अगर ये सुन्नत होती तो सुन्नत की कज़ा नहीं है, लौटाने का हुक्म नहीं है, वाजिब की कज़ा है। इसलिए अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया तुम पर ये वाजिब है, और वाजिब टाइम पर अदा करना ज़रूरी था, टाइम से पहले कर लिए, दोबारा करो। इससे भी मालूम हुआ कुर्बानी वाजिब है। हज़रत इब्ने उमर रज़ी अल्लाहु तआला अन्हुमा फरमाते हैं, इब्ने माजा की रिवायत है, अकामन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिल मदीनति अशरा सिरीना युज़ही, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम 10 साल मदीने में क़ियाम फरमाया, हर साल पाबंदी से कुर्बानी करते रहे।
अगर सुन्नत होती कुर्बानी करना तो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम कभी ना कभी छोड़ते ताकि उसका वाजिब होना समझ में ना आए, क्योंकि सुन्नत की तारीफ ही ये की गई है मा वाजब अलैहिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मा तर्क ही आयागन, अल्लाह के नबी पाबंदी किए हों कभी कभार छोड़े भी हों ताकि लोगों को पता चले कि सुन्नत है वाजिब नहीं है, वाजिब को छोड़ा नहीं जा सकता। पाबंदी से 10 साल कुर्बानी लगातार करना ये इसके वाजिब होने की दलील है। ऐसे अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम हज्जतुल विदा के मौके पर हज़रत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा फरमाते हैं, बुखारी शरीफ और मुसनद अहमद की रिवायत है कि अब आप अलैहिस्सलाम के पास 100 ऊंट लाए गए, नहरा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 63 ऊंट अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने ज़बह का फरमाया और बाकी ऊँटों को ज़बह करने के लिए हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के हवाले कर दिया। अल्लाह के नबी की उम्र 63 साल है, हर साल के बदले में 1 ऊंट अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने ज़बह फरमाया। और एक रिवायत में है कि अरफा के मैदान में अल्लाह के नबी ने खुतबा देते हुए फरमाया, इन्ना अला कुल्ली अहली बैतिन फी कुल्ली आमिन उज़हियतन वातीरतन, हर घर वालों पर हर साल कुर्बानी वाजिब है। अरबी ग्रामर में अला वाजिब को बताने के लिए आता है, लुजूम को बताने के लिए, हर साल हर घर वालों पर कुर्बानी करना वाजिब है। इसलिए कुर्बानी को सुन्नत छोड़कर समझकर छोड़ा ना जाए, ये वाजिब चीज़ है। इसका अमल इसका हुक्म तभी पूरा होगा जब जैसे शरीयत ने कहा वैसे किया जाए। सहाबा का भी मामूल था, अब औलिया का भी मामूल था, सबका मामूल रहा कुर्बानी देना। कुर्बानी देने की फजीलत क्या है, बाज़ अहादीस में आया है, सनद के लिहाज से उन हदीसों को मुहद्दिसीन ने ज़ईफ कहा है कि कुर्बानी का ख़तरा, खून का ख़तरा ज़मीन पर गिरने से पहले अल्लाह ताला उस खून को एक बड़े मर्तबे और मकाम तक पहुंचा देते हैं, अल्लाह उसे उस कुर्बानी को कबूल कर लेते हैं। कुर्बानी में ज़बह होने वाला जानवर अपने खुर के साथ, अपने ऊन के साथ, अपने बालों के साथ कल क़ियामत में आएगा और इसे भी नेकी और सवाब में शुमार किया जाएगा। एक हदीस में आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ईद के दिन मा अमिला इब आदमीयुन, आदमी कोई अमल ऐसा नहीं कर सकता ईद के दिन अहब्बा इलल्लाह, जो अल्लाह को बड़ा महबूब हो, मिन इराकतिद्दम, सिवाय कुर्बानी करने के। अल्लाह उस दिन सिर्फ और सिर्फ बंदे से कुर्बानी पसंद फरमाते हैं। इतनी बहस क्यों की जा रही है कुर्बानी वाजिब है बताने के लिए, इस वास्ते की जा रही है कि बास बड़े बड़े अकलमंद पागलों के जहन में बात आ रही है, ये लॉकडाउन का ज़माना है, लोगों के कारोबार नहीं चले हैं, लोगों की मईशत कमज़ोर पड़ गई, खाने के लाले पड़ गए, गरीब हो गए, इसलिए कुर्बानी को करने के बजाय कुर्बानी का पैसा गरीबों में सदका दे दिया जाए, कुर्बानी का पैसा गैस सिलेंडर दिलाकर या ऑक्सीजन सिलेंडर दिलाकर जो वायरस में परेशान हैं या ट्रीटमेंट कराना चाहते हैं, गोलियों का मसला है, इलाज का मसला है, उनकी मदद की जाए। इस तरह हर साल लाखों गाय बैल, लाखों बकरे दुंबे ज़बह होकर पेश करने के बजाय ये सारा पैसा जमा करके यतीम लड़कियों की शादी में, बेवाओं की मदद में, स्कूल बनाने में, हॉस्टल खोलने में, या हॉस्पिटल बनाने में, या किसी और रिफाही काम में खर्च किया जाए तो 2-4 साल के अरसा गुजरने के बाद कितने स्कूल बन सकते हैं, कितने कॉलेज बन सकते हैं, कितने गरीबों की मदद हो सकती है, कितने यतीमों का सहारा बन सकते हैं, कितने बेवाओं का सहारा बना जा सकता है। खाली हर साल तो खाते ही रहते हैं, पूरा साल गोश्त खाते रहते हैं, बकरीद के दिनों में अगर गोश्त ना खाया जाए तो क्या मुश्किल होगा, इसलिए कुर्बानी की रकम गरीबों में सदका कर दिया जाए। ये अकलमंद पागलों की तरफ से आने चलने वाला मैसेज है। अकलमंद पागल क्यों कहते हैं कि वो खुद को अकलमंद समझते हैं, उनकी रियायत करते हुए उसे अकलमंद कह रहे हैं, दर हकीकत वो पागल है, इस वास्ते उन्हें पागल भी कहा जा रहा है। भाई अकलमंद भी है पागल भी है, दो कैसे हो सकता है, वो खुद को अकलमंद समझ रहा है इस वास्ते उसकी रियायत में अकलमंद कह रहे हैं, वो दर हकीकत पागल है इस वास्ते उसे पागल भी कह रहे हैं। तो अकलमंद पागलों के जहन में बात क्यों आ रही है, इस्लाम और दीन को नहीं समझने की वजह से। कुर्बानी ये हमारी अकल की तरफ से पैदा की गई इबादत नहीं है, इसकी तारीख में बताया गया सिर्फ 3 दिन में ज़बह होना ही इबादत है, और जानवर के गले पे चाकू चलाना ये कोई इबादत नहीं है, शरीयत बोल दी इस वास्ते इबादत है।
शरीयत बोलती इस वास्ते इबादत है, हमें समझ में आए ना आए शरीयत जो बोले वो करेंगे, ये असल बंदगी है। रही बात गरीबों की मदद करना, यतीमों की मदद करना, हॉस्पिटल खोलना, फलां खोलना, खोलिए, कौन मना कर रहा है? हॉस्पिटल खोलिए, कॉलेज खोलिए, स्कूल खोलिए और रिफाई काम कीजिए, कौन मना कर रहा है? लेकिन कुर्बानी के पैसे से करने का हक आपको किसने दिया है? इस वक्त अल्लाह ने जो हुक्म दिया वही हुक्म पूरा करना होगा। हाँ, अगर आपको करना ही है और कीजिए, कैसे करना है? गुटखा का खाना छोड़कर गुटके के पैसे जमा कीजिए, बीड़ी सिगरेट पीना छोड़कर वो पैसे जमा कीजिए, फालतू पान चबाना छोड़कर वो पैसे जमा कीजिए, हर महीना इंटरनेट रिचार्ज कराने के पैसे जमा कीजिए, बेटी की शादी में 5 लाख से 15 लाख 25 लाख जो खर्च कर रहे हैं, शादी करके बकिया 25 लाख में से 2 लाख में शादी करो, 23 लाख जमा करो गरीबों की मदद करने के लिए। भारी भारी 50 से 1 लाख का आईफोन खरीदते हो, 10,000 का मोबाइल खरीदो, बाकी 90,000 जमा करो, और अपनी ख्वाहिशात के लिए बड़े बड़े पेंशन हाल, 3 लाख का एक दिन का खर्च, 5 लाख का एक दिन का खर्च, सादे पेंशन हाल में निकाह करो 20-25 हज़ार में, बकिया 3.5 लाख रुपए जमा करो, और अपनी बेटियों को और अपने बेटों को पढ़ाने के लिए अमरीका लंदन जो भेजने की ख्वाहिश है, वहां का की नेशनलिटी हासिल करने की जो ख्वाहिश के लिए पैसे खर्च करते हो, वो यहाँ हिंदुस्तान में रहो और सारे पैसे जमा करो। अपनी फालतू ख्वाहिशात, शराब बंद करो वो पैसे जमा करो, और स्मगलिंग बंद करो वो पैसे जमा करो, क्लब बंद करो वो पैसे जमा करो, अय्याशी का धंधा बंद करो वो पैसे जमा करो, लड़कियों का की खरीदो फरोख बंद करो वो पैसे जमा करो। ये सब चीज़ें की रकम जो हराम और फालतू चीज़ों में ज़ाय हो रही है ये दिखाई नहीं देती, ये जमा करना नहीं आता। 15 अगस्त में कितना खर्च होता है, 26 जनवरी में कितना खर्च होता है, एक फला आदमी आ रहा है, फला पागल आ रहा है, फला बेवकूफ आ रहा है, उसके लिए सारे सड़कें साफ हो रही है, सब लोग इंसान बन रहे हैं, सब शरीफ बन रहे हैं और सब लाइन में खड़े हो रहे हैं। तुम्हें आज इंसान बनने की जरूरत नहीं है, अपने मामूल के हिसाब से तुम अपनी असलियत पे रहो, वो खर्च पूरा यहाँ गरीबों में जमा कर दो, GST के नाम पर, इनकम टैक्स के नाम पर जो तुम लेते हो वो सारा पैसा गरीबों की मदद में जमा करो, ये सड़कें बनाने में लगाओ, ये हॉस्पिटल बनाने में लगाओ। ये सारा पैसा खर्च करने की बात आती है तो यहाँ दिमाग नहीं खुलता इन अकलमंद पागलों का। सिर्फ जहाँ अल्लाह का हुक्म होता है वहाँ पर कहा जाता है कि भाई गरीबों की मदद करो, अपना फोन बेच के पैसे दे दो गरीब की मदद के लिए, अपना घर बेच के भारी 2-4 घर बनाए एक घर बेच दो गरीब की मदद के लिए दे दो, क्यों नहीं हो सकता है? तरस नहीं आ रहा, रहम नहीं आ रहा गरीब पर, बेवा यतीम पर यहाँ नहीं आ रहा है, सिर्फ जानवर ज़बा करने पर राम आ रहा है। पता चला तुम्हारे अंदर रहम नहीं है, तुम मतलब परस्त हो। अपना घर जाता है, अपना मोबाइल जाता है, अपना सामान जाता है, तुम्हारी बीड़ी सिगरेट के पैसे जाते हैं तो नहीं छूट रहे हैं तुम्हारे से, एक भारी मोबाइल से छोटे मोबाइल पे आने तैयार नहीं है, हराम काम छोड़ने तैयार नहीं है। पता चला तुम रहम वाले नहीं हो, तुम मतलब परस्त हो, तुम अपनी चीज कुर्बान करना नहीं चाहते हो, खुदा का हुक्म कुर्बान करना चाहते हो, शरीयत का हुक्म कुर्बान करना चाहते हो। रही बात गरीबों की मदद करना, किसने कहा कुर्बानी में गरीबों की मदद नहीं होती? जानवर पालने वाले मालदार होते हैं, गरीब होते हैं? गरीबों की मदद करना है ना, तो जानवर पालने वाले मालदार होते हैं या गरीब होते हैं? अंबानी पाल रहा है जानवर, प्राइम मिनिस्टर पाल रहा है जानवर, कौन पाल रहे हैं? कोई जानवर जानवर नहीं पालता, गरीब इंसान ही पालता है। उन गरीबों से जानवर खरीदे जा रहे हैं तो उनका फायदा हो रहा है। जानवर लाने के लिए जो ट्रांसपोर्ट खर्च होता है ये किसको जा रहा है? ये ट्रांसपोर्ट खर्च से गरीबों का घर चलता है। जानवर का चारा लाने के लिए मार्केट में जो चारा बेचा जा रहा है, बेचने वाले चारा बेचने वाले कौन होते हैं? गरीब लोग होते हैं, उनका चारा बिकता है, उनका घर चलता है। गले में बांधने की रस्सियाँ, काटने के लिए कसाई, उसके लिए चाकू, ये सब बेचने वाले कौन होते हैं? गरीब होते हैं, उनका घर चलता है। इसके बाद जब वो जिल्द और चमड़ा आता है तो वो चमड़ा खरीदने वाले लोग कौन होते हैं? उन चमड़ा खरीदने वाले लोग भी गरीब होते हैं, उन चमड़ा खरीद करके अपना घर चलाते हैं। फिर वो चमड़ा कंपनियां खरीदती हैं, उन कंपनियों के खरीदने से फिर लेदर का सामान बनता है। तुम जर्किन बनाते हो, जूता बनाते हो, बेल्ट बनाते हो, बैग बनाते हो, ये सब किससे चल रहा है? इन कुर्बानी के जानवरों से चल रहा है। अगर सिर्फ कुर्बानी के अय्याम 3 दिन में जानवर ज़बह करना बंद कर दिया जाए, लेदर कंपनियों का 30% आमदनी बंद हो जाएगी, पूरे साल की आमदनी एक तरफ और सिर्फ 3 दिन के जानवरों के जब...
के बाद जो इनकम है उससे 30% का नुकसान पड़ता है लेदर कंपनियों का। ये सब किसका फायदा हो रहा है? गरीबों का ही तो फायदा हो रहा है। वो जो गोश्त है कुर्बानी में हिस्सा रखा गया, 3 हिस्से करो, एक हिस्सा अपने लिए, एक हिस्सा रिश्तेदारों के लिए, एक हिस्सा गरीबों के लिए। तो इसमें गोश्त खिलाने में भी गरीबों का फायदा है। ये हिमाकत है कि गरीबों को फायदा पहुंचाओ। कुर्बानी में गरीबों का फायदा है, तभी शरीयत का ये हुक्म रखा गया है। तुम जैसे फायदा पहुंचाना चाहते हो वैसे ही फायदा पहुंचाए तो गरीब की मदद है, हम जैसे फायदा पहुंचाना चाहते हैं वैसे फायदा पहुंचाए तो वो गरीब की मदद नहीं है। इसी को कहते हैं अकलमंद पागल। गरीब का फायदा होना चाहिए, तो शरीयत ने इस हिसाब से गरीब का फायदा रखा है। तो कुर्बानी में, कुर्बानी के बजाय सदका देने से हरगिज सवाब नहीं मिलेगा। यहां तक कि अगर कोई आदमी 50,000 का जानवर खरीद के लाया, ज़बह किए बगैर साबित जानवर किसी को सदका देता है तो भी उसे कुर्बानी अदा करने का सवाब नहीं मिलेगा, ज़बह करना ही पड़ेगा। ज़बह का नाम ही कुर्बानी है। अगर कोई 5 लाख का जानवर खरीद के लाया और पूरे 5 लाख का जानवर किसी को सदका दे दे रहा है तो भी कुर्बानी का सवाब नहीं मिलेगा, उसे ज़बह करना ही पड़ेगा। ज़बह के अलावा कोई अमल आज कबूल नहीं होगा, इसलिए कुर्बानी शरीयत में वाजिब है। जब वाजिब है तो ये पागलपने की बातें सदका कर दो, खैरात कर दो, और फिर सोचो गुर्बत, फाका, लॉकडाउन की वजह से परेशान होना, दुकानें नहीं चलना, तिजारत ठप पड़ जाना, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम और सहाबा के ज़माने से ज़्यादा गुर्बत और फाका इस ज़माने में है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर में 2-2 महीने चूल्हा नहीं जलता था, पेट पर पत्थर बांधा है, फाके रहते थे, बच्चों को भूखा सुलाया जाता था, हांडी में पत्थर डाल के उठाया जा रहा है बच्चों को तसल्ली देने के लिए, चूंकि हांडी में कोई खाने की चीज़ नहीं है। उस फाके के दौर में भी अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने कभी नहीं फरमाया कि इस साल फाका ज़्यादा है, कुर्बानी छोड़ के यहाँ गरीबों की मदद कर दो। फाका उस दौर में ज़्यादा था, इस दौर में नहीं है। एक गरीब दिखा दो जो पेट पे पत्थर बांध रहा हो, एक गरीब दिखा दो 2 महीने से चूल्हा नहीं जला हो। अरे गरीबों की तो एंजॉय है, होटलों के सामने देखो हर दिन ताज़ा ताज़ा खाते हैं, सड़कों पे देख लो और फिर चौराहों पे देख लो, तुमसे ज़्यादा इनकम है। कलकत्ता के फ़कीरों के बारे में रिसर्च में लिखा हुआ है 24,000 माना सैलरी उनकी, भीख मांग के जो खाते हैं, माना 24,000। आपके इंजीनियर बेटे की भी तनख्वाह नहीं है शुरू शुरू में उतनी जितना गरीब भीख मांग के खा रहा है। लोग बोलते हैं मेहनत कमा के, मेहनत करके खाओ, कमा के खाओ, तो एक फ़कीर कहने लगा अरे मेहनत तो ही कर रहा हूँ, भीख मांगने में कुछ मामूली मेहनत लगती है। जब जब सिग्नल पड़ता है हर बार उठ के आना पड़ता है, हाथ फैलाना पड़ता है कि सुनना पड़ता है, कोई देता है कोई नहीं देता है, ताने सुनना पड़ता है, कितनी मेहनत लगती है, तुम करके दिखाओ मेहनत। गरीबों की मदद है तो शरीयत ने जो हुक्म दिया उस तरीके से पूरा करो। और फिर ये भी सुन लो, कुर्बानी जिस पर जो साहेब निसाब है उस पर कुर्बानी वाजिब है। सारे घर वालों की तरफ से 1 बकरा ज़बह कर दो, सबकी तरफ से काफ़ी हो जाएगा, ऐसी बात करने वाला पागल है, अहमक है, शरीयत के हुक्म से वाकिफ नहीं है। सारे घर वालों की तरफ से 1 बकरा काफ़ी हो जाएगा, सारे घर वालों की तरफ से, सुन लो हिम्मत से, हिम्मत से सुन लो, सारे घर वालों की तरफ से 1 बच्चे की शादी कर दो, बाकी की छुट्टी कर दो। जब छोटा बेटा बोले कि अम्मी मेरी भी शादी कराओ तो बोल दो तुम्हारी तरफ से भी भैया की शादी कर दिए हैं। जैसे ये हिमाकत वाली बात है, सच्चे ईमानदार को बर्दाश्त नहीं होगी, ऐसे ही शरीयत का हुक्म है कि हर बंदे पर जब वो बालिग हो जाता है तो नमाज फर्ज, बालिग हो गया रोज़ा फर्ज, निसाब के बकदर माल आ गया ज़कात फर्ज, ऐसे जिसके पास निसाब के बकदर माल है उस पर भी कुर्बानी फ़र्ज है। ये दलील देना कि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम सारे घर वालों की तरफ से कुर्बानी किए हैं, ये सारी हदीसें हमारे सामने भी हैं। टेलर बोलने की ज़रूरत नहीं है, कोई मैकेनिक बोलने की ज़रूरत नहीं है, कोई इंजीनियर बोलने की ज़रूरत नहीं है, जो 15-20 साल जिंदगियां लगा चुके हैं कुरान हदीस पर, जो फुकहा सारी ज़िंदगी खर्च कर दिए हैं अहादीस से मसाइल बनाने पर, उनके सामने भी वो हदीसें हैं जो हदीसें तुम अभी देख रहे हो। तुम तो इस ज़माने के लौंडे हो, क्या देखे हो हदीसें जो सहाबा ने देखी है, जो वो फुकहा ने देखी है। इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह अपने बेटे हम्माद को नसीहत करते हैं 5 लाख हदीसों में से 5 हदीसें तुझे दे रहा हूँ, उस पर अमल कर ले, पूरी हदीसों पे अमल करने के बकदर तुझे
एक तरह की जामयत नसीब हो जाएगी। जिस इमाम को 5 लाख हदीसें याद हों, वो आजकल का लौंडा कोच जाके, सऊदीया जाके, फला जाके, वहाँ से किसी पागल से, किसी ड्राइवर से, किसी पोछा मारने वाले से हदीस सुन के आके बोल रहा, सारे जानवर, सारे घर वालों की तरफ से कुर्बानी काफ़ी हो जाएगी। हदीस पेश करते क्या है, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने 2 बछड़े लाए, 2 दुम्बे लाए, अपनी तरफ से, अपने घर वालों की तरफ से और पूरी उम्मत की तरफ से कुर्बानी पेश की। और ये हदीस है, इससे इनकार नहीं है। हदीस में क्या है, अल्लाह के नबी ने अपने घर वालों की तरफ से और पूरी उम्मत की तरफ से कुर्बानी पेश की। और दावा क्या है, दावा ये है कि सारे घर वालों की तरफ से एक जानवर काफ़ी हो जाएगा। हदीस क्या है, सारी उम्मत की तरफ से अल्लाह के नबी ने कुर्बानी पेश की, सारी उम्मत की तरफ से एक जानवर ज़बह किया। हदीस पर अमल करना है तो सारी उम्मत की तरफ से एक जानवर ज़बह कर दो। इमाम हरम से बोल दो कि 1 बछड़ा काट दो आप वहाँ पर, बाकी सारी उम्मत की तरफ से कुर्बानी हो जाएगी, सबको ज़बह करने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि हदीस में सारी उम्मत की तरफ से कुर्बानी करना जिक्र है। फिर ये बोला जाता है कि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम अपने अज़वाज मुतहरात की तरफ से कुर्बानी करना साबित नहीं है, हर बीवी की तरफ से अलग अलग कुर्बानी करना साबित नहीं है। हम सवाल करते हैं, साबित नहीं है तो पहले ये साबित करो कि अल्लाह के नबी के सारे घर वालों पर कुर्बानी वाजिब भी थी। वाजिब थी तो करेंगे सबकी तरफ से, वाजिब नहीं थी तो कहाँ से करेंगे। जिसके घर में फाफे चल रहे हों, जिसके घर में 2 महीने चूल्हा नहीं चल रहा हो, और मुहद्दिसीन ने लिखा है कि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम पर और सहा और अजवाज मुतहरात पर कभी ज़िंदगी में ज़कात फ़र्ज़ नहीं हुई। ज़कात फ़र्ज़ नहीं होना, साहिब निसाब नहीं होना, जो साहिब निसाब नहीं है उस पर कुर्बानी कैसे वाजिब होगी। जब वाजिब ही नहीं होगी तो फिर सबकी तरफ से कुर्बानी करना क्यों ज़रूरी है। जब करना ज़रूरी नहीं है तो उसका सबूत मांगना हिमाकत और बेवकूफ़ी है। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने और सहाबा ने जहाँ भी पूरे घर वालों की तरफ से कुर्बानी फरमाई, 1 बकरा या 1 गुम्बा, वो नफिल कुर्बानी थी। नफिल कुर्बानी में पूरी उम्मत को शरीक कर सकते हैं, नफिल कुर्बानी में पूरी उम्मत को शरीक कर सकते हैं। इस वास्ते जो लोग सारे घर वालों की तरफ से एक जानवर कुर्बानी देकर मुतमईन हो जाते हैं, समझ लें किसी की तरफ से कुर्बानी अदा नहीं होगी, क्योंकि वो एक जानवर भी किसी की तरफ से मुतय्यन नहीं है। जब तक टाइम नहीं होती वो उज़िया में शुमारी नहीं होता है, किसी की तरफ से नहीं होगी। और जब अय्याम उज़िया गुजर जाएं तो फिर सबकी तरफ से जो कुर्बानी का जिम्मा बाकी है, एक जानवर की मोतदिल कीमत सदका करना पड़ेगा। जितने साल ऐसे गुजरेंगे सबकी तरफ से देना पड़ेगा। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम हर साल एक जानवर पाबंदी से ज़बह किए हैं अपनी तरफ से, तो फिर ये मुसीबत क्यों। राशन कार्ड सबका अलग अलग, आधार कार्ड सबका अलग अलग, अपना वोटर कार्ड सबका अलग अलग, अपना बैंक अकाउंट सबका अलग अलग, सिर्फ जब कुर्बानी की बात आती है तो सबकी तरफ से एक। शादी सबकी अलग अलग, जाती मकान सबका अलग, गाड़ी सबकी अलग अलग, सब चीज़ों में सब, मोबाइल सबका अलग अलग, सिर्फ कुर्बानी की बात आ रही है, सारे घर वालों की तरफ से एक काफ़ी है। ये तुम्हें समझने के लिए, ये इल्मी दलील नहीं है, ये अवामी दलील है, तुम्हें समझने के लिए है कि जब सब चीज़ें अपनी तरफ से अलग अलग रखते हो तो फिर कुर्बानी भी जो साहिब निसाब है अपनी तरफ से देना पड़ेगा। अल्लाह ताला से दुआ है कि सुनी बातों पर अमल की तौफीक नसीब फरमाए। आमीन। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह।